हेलो दोस्तों, ये आज हमारे पास एक्सीडी है। किसी मैकेनिक भाई ने इसमें टाइमिंग चेन डाली थी दोस्तों, और लेकिन इसकी आवाज़ फिर भी ट्रैक्टर की तरह खट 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 करती है। तो दोस्तों इसमें दिक्कत क्या है, इसकी जो नट ये वार्सल होती है ना, ये उल्टी लगाई हुई है। ये दिखाता हूँ मैं आपको खोल के। देखो, ये देखो दोस्तों, ये वार्सल है ना, इसमें उल्टी लगी हुई है। ये देखो दोस्तों, इसका फेस है ना, जो ये ऐसी थी पहले ये ऐसे होनी चाहिए ताकि इस पे केम और सापट पे दोस्तों ये वार्सल है ना अंदर की तरफ लगेगी। ऐसे जो खड्डा है ना, ये अंदर की तरफ जाएगा ताकि केम में और गरारी में अच्छे से फिट आ जाए। ये देखो ऐसे जाएगी अंदर, ये नट ऐसे गोल टाइट होएगा। इसकी ये उल्टी लगाने के कारण इसमें आवाज़ बन रही थी दोस्तों, और ये ट्रैक्टर की तरह आवाज़ करती थी, खट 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 खट। देखो दोस्तों, अब इसमें कोई प्ले नहीं है, कोई आवाज़ नहीं आएगी, बिल्कुल ओके है ये।